अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका दोस्त फ़ाहद जब्बार और आज हम जिस जगह पे इकट्ठे हुए हैं दो दोस्तों के दरमियान हमने कंपटीशन करवाया है। एक का नाम उमर और दूसरे का नाम अहद है। दोनों में से जिसने दो दो दर्जन हमने इनके सामने गोलगप्पे रखे हैं, जिसने दो दर्जन पहले ख़त्म कर लिए, मतलब हम इनको टाइम दे रहे हैं, अगर 1 मिनट के अंदर जिसने दो दर्जन गोलगप्पे ख़त्म कर लिए तो हम उसको 1000 रुपये का इनाम देंगे। और जो यानी कि इनमें से जीतेगा वो दो दर्जन ख़त्म करने वाले शख्स को ये 1000 का नोट मिलेगा। तो ये आपका नोट, और इसको देखते हुए और अपने गोलगप्पों को देखते हुए एक दूसरे को हराने के बारे में क्या तासरात है आपकी उम्र? मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आहत भाई को हराया जाए। इंशाल्लाह उम्मीद तो है मैं ख़त्म कर लूँगा। बाकी आहत भाई को देखते हैं मुझे हरा पाते हैं कि नहीं। अहद, आपके क्या तासरात? मैं इसकी शक्ल के हिसाब से देखो इसने किधर ख़त्म कर सकने हैं। चूसनी जैसा है ये। ठीक हो गया। चलें, ये तो कंपटीशन ही बताएगा। अब 1 मिनट का टाइम हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि ये नोट जो है वो किसके हिस्से में जाता है। ये अभी सेंटर में पड़ा हुआ है, तो जो 1 मिनट के अंदर ये गोलगप्पे ख़त्म कर लेगा तो वो ये वाला नोट लेने का हकदार होगा। तो अभी हम कंपटीशन शुरू करते हैं और देखते हैं इनका आपस में क्या मुकाबला रहता है। चलिए अभी हम मुकाबला स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इन दोनों में से कौन जीतता है। 1 2 3 स्टार्ट। आपका टाइम गुजर है। 1 मिनट के अंदर अगर आप इनको 2 दर्जन गोलगप्पे खा पाएंगे तो ही आपको ये मिलेगा 1000 का नोट। और अभी आपके 12 सेकंड गुजर गए हैं। 46 45 44। तो उम्र ज़रा जल्दी और नीचे नहीं गिराने आपने। ये पानी अच्छी तरह डालना है इसके अंदर। और ये गोलगप्पे खाली वो आप चना चाट ना समझिए, ये पानी भी भरना है। और इनके सामने तंग करते हैं ये इन्हें तोड़े बगैर नहीं खाना। और ये पानी से भरा हुआ होना चाहिए। आपके बाकी 15 सेकंड रहने वाले हैं। अभी 16 15 14 13 12। तो थोड़ा स्पीड अप हो जाए, आप तो स्पीड से काम ज़रा। ये मुझे तो नहीं लगता कि ये कंपटीशन मुकम्मल कर पाएंगे, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा भी गोलगप्पे दोनों के रहते हैं और टाइम ख़त्म हो चुका है। अभी हम काउंट करते हैं कौन जीता और कौन हारा है और बताते हैं आपको। और ये उम्र के जो गोलगप्पे हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और ये एक इसके अंदर पड़ा हुआ। तो आपने 14 गोलगप्पे जो खाए हैं 10 रहते हैं। और ये 1 2 3 4 5 6 7, ये 7 ख़त्म किए हैं। मतलब जो हमारे आज के विनर हैं, तो जो हमने काउंट किए गोलगप्पे, जो जिसने ज़्यादा खाए वो अहद ने ज़्यादा खाए। बाकी 17 गोलगप्पे ये खा चुके थे और टोटल 7 गोलगप्पे इनके बाकी रहते हैं, लेकिन इधर सिर्फ 14 खाए गए और अभी 10 गोलगप्पे पड़े थे। तो हमारे आज के विनर अहद भाई हैं। आपका वैसे ये नोट बनता तो नहीं है, क्योंकि मैंने कहा था 1 मिनट के अंदर सारे गोलगप्पे ख़त्म करने हैं, लेकिन फिर भी आप चूँकि दूसरे कंपटीशन में दूसरे के मुकाबले में ज़्यादा आपने खाए, तो ये 1000 रुपया जो आपका हुआ। और हमें आज की वीडियो शूट करने का बड़ा ही मज़ा है। अगर आप भी हमारी इस कंपटीशन में शुमार होना चाहते हैं, इस तरह के अच्छे अच्छे चैलेंजेस करना चाहते हैं और नए नए कुछ गेम्स के बारे में हमें अपना आइडिया देना चाहते हैं, तो आप लाजमी हमसे शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में आकर। और अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और ऐसे ही मज़े मज़े की नई वीडियोस देखने के लिए देखते रहें thefoodcommandos.com। अब मुझे और मेरी पूरी टीम को दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।